or access to a wide range of international groceries in his regional town. Thankfully, they don't have to compromise on anything, because Ahmed just found apnidukan.com.au, the best way to get 100% halal meat and international groceries delivered to your doorstep. With Apnidukan, Ahmed picks out the halal meat and groceries that he needs using his smartphone. And Team Apnidukan receives the order and starts picking the items and packs them in insulated packaging with ice packs. Once the order is dispatched by a refrigerated courier company, Ahmed received a text message letting him know that his order is on its way. Once delivered to the doorstep, Ahmed receives another message letting him know that his order is now delivered. This is incredible. Who would have thought we can get halal meat and international groceries in a regional town like ours? Try apnidukan.com.au today to get your halal meat and international groceries delivered right to your doorstep. Hi, my name's Bronwyn Halfpenny. I'm a state elected representative for the seat of Thomastown. I represent people that live in Laylaw, Thomastown, Epping, Wollert, and Reservoir. I've asked our local doctors to tell us what they think about the COVID disease and the vaccine. Every doctor has jumped at the chance without hesitation. They've volunteered their time because they care about you and me and our neighbourhood. Many of our doctors grew up here or have chosen to live here, and their parents are also here. They want all of us to be safe. They are the experts. Please listen to them. I have been vaccinated to protect myself, my community, those I love. I hope you do too. We're all a bit tired of living like this, and we all would like to return to normal. However, to return to normality and to safety, we all got to try and contribute by getting vaccinated. COVID vaccines protect us from a very serious illness which can result in death and very long-term side effects. The vaccine has been studied in various countries and it's deemed to be safe and effective. There's a lot of misinformation on the internet, but the best way is to talk to your GP or healthcare professional to talk about the vaccine. Think about it. Please get vaccinated. Let's protect our community and let's get out of this pandemic all safely. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و اصحاب و بارک وسلم محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ First of all, I would like to apologize for the last week due to some certain conditions and certain commitments. Our last time our guest couldn't make it last week, so alhamdulillah we have made this week again. And میں ہوں آپ کا host محمد وقاص قریشی ہمیشہ کی طرح امید کرتا ہوں کہ آپ خیر و عافیت سے ہوں گے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وائس آف آسٹریلینز کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ آپ کے لیے ہمیشہ منفرد اور سیر حاصل گفتگو کے لیے خصوصی مہمان لائے جائیں تو اس سلسلے کی گھڑی میں آج ہم نے بہت ہی خاص اور مشہور و معروف شخصیت جو پاکستان میں الیکٹرانک میڈیا سوشل میڈیا کی بے تاج بادشاہ ہیں کو اپنے پروگرام میں مدعو کیا ہے جو کہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. اس واشگاف حقیقت سے ناظرین کوئی ذی شعور انکار نہیں کر سکتا کہ قرآن مجید اور فرقان حمید ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اور اس میں اساسی طور پر انسانی زندگی کے تمام تر نفسیاتی فکری عملی اور روحانی تربیات کو تمام اصول مرتب کر دیے گئے ہیں. کچھ لوگ قرآن کے ان اصول پر غور و فکر کر کے انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے بخوبی استعمال کرتے ہیں اور روحانی علاج کا تمام تر مندراج روحانی طریقے سے علاج کر کے لوگوں کو مستفید کرتے ہیں
और आज हमारे दरमियान ऐसी एक हस्ती मौजूद है जो बीमार इंसानियत के दर्द और मदावा कुरान और आयात से करते हैं और उनको मुस्तफीद करते हैं। आप पर बुरी नजर हो, किसी ने आप पर जादू किया हो, कोई मेंटल हेल्थ इश्यू हो, किसी किस्म के आपको मसाइल हों जो आपको खास तौर पे मेडिसिन और साइंस की तरफ से उस पर आपको हेल्प नहीं मिल रही हो, तो जो हमारे मारूफ शख्सियत हैं वो किसी तारुफ के मोहताज जो नहीं है, वो डॉक्टर फारूक शाह साहब वो हमारे साथ मौजूद हैं। वो एक्सोर्सिस्ट हैं, पैरासाइकोलॉजिस्ट, इलाज करते हैं। तो हम मुख्तसर सी ब्रेक लेते हैं और उनके बाद उनको हम अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फारूक भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्लाह का करम, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ, आपने हमारे प्रोग्राम में आने की आपने इनविटेशन को कबूल किया। पाकिस्तान लाहौर से बैठ के हम 7500 किलोमीटर दूर ऑस्ट्रेलिया में बैठ के तमाम नाजरीन आपका इंतहाई जोश से इंतजार कर रहे थे। लास्ट वीक नहीं आ सके तो अभी भी मेरे पास सवालों का तांता बन चुका है डॉक्टर फारूक शाह साहब से, क्योंकि आपका तारुफ तो हर कोई जानता ही है। तो फारूक भाई, मैं चाहूंगा कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज करें इस तरह के, पहले आप जो मिसकंसेप्शंस हैं उसके बारे में आप पहले बात कर लें, आप अपना तारुफ खुद से करा दें, लोगों को बता दें जो नहीं जानते, और फिर उसके बाद हम सवालों सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। मेरे तारुफ के लिए तो इतना ही काफ़ी है कि मेरा नाम गूगल कर लें तो गूगल आपको सब कुछ बता देगा। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक बात है मिसकंसेप्शंस की, वो ये है कि हमारे दुनिया में जितने भी इंसान हैं वो तरह तरह के मसाइल का शिकार रहते हैं। कुछ के साथ मेडिकल इश्यूज होते हैं, कुछ के साथ नफसियाती होते हैं, कुछ के साथ रूहानी मामला होते हैं। अब इन तीनों को अलग अलग कैटेगोरिकली डायग्नोज करना वो सबसे पहला स्टेप होना चाहिए। हमारे यहाँ पे एशिया में जब हमने बड़े सगीर में एक वक्त गुजारा है एक दूसरे कल्चर के लोगों के साथ, तो हम लोगों के अंदर बहुत सी चीज़ें आप कह लें एक मिसकंसेप्ट के तौर पे और गलत अकायद के तौर पे जन्म ले चुकी हैं और वो आज बढ़ती जा रही हैं और इसके अंदर स्ट्रॉन्ग हो चुकी है उनकी ग्रिप के हम लोगों का निकलना मुश्किल हो गया उसमें से। अच्छा, सबसे पहली बात यह है कि हमारे यहाँ पर क्या होता है कि सबसे बड़ा बिजनेस किया जा रहा है डर का। डर एक ऐसी चीज है कि जिसकी बिना पे आप किसी इंसान से कुछ भी करवा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, होता क्या है लोगों को कि लोगों के साथ सम टाइम कोई आपको मेडिकल इशू होगा या स्ट्रेस का इशू होगा साइकोलॉजिकल, लेकिन क्या होता है कि जो गलत के जो पीर फकीर लोग हैं, बाबा जो कल्चर एक चलता आ रहा है, वो आपको जान बूझ के ना वो जादू मुसलत कर देंगे भी तुम पे काला जादू है, ठीक है। इसकी एक आपको एक मिसाल देता हूँ। जी जी, फॉर एग्जाम्पल एक शख्स है ऑफिस में, वो जॉब करता है तो कंपनी में डाउन साइजिंग शुरू हो गया है, लोगों को वो निकाल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। अब बंदे पे स्ट्रेस है, वो घर आके बीवी से डिस्कस नहीं कर रहा, ठीक है, लेकिन अचानक से जब उसके अंदर स्ट्रेस आएगा वो काम घर में कम बोलेगा, उसके मूड स्विंग्स आएंगे, उसकी बीवी ने परेशान हो जाना। अब बीवी ने उठ के जाना है बाबा जी के पास, बाबा जी ने कहना लै भाई पंजाबी हो, तेरी सस ने या तेरी ननान ने ना तेरे बंदे ते जादू करता है, ते कल 40,000 रुपया 50,000 रुपया ले आई ते मैं तेन तवीज दांगा ते तेरा बंदा ठीक हो जाएगा, ठीक है। अब वो ना सारी रात बैठ के सोचेगी, होए हाँ ऐसे हो सकता है मेरी सास ने कुछ किया हो, मेरी ननान ने कुछ किया हो, क्योंकि 15 दिन पहले हम शॉपिंग करने गए थे, हम नारायण का गान गए थे, हम मरी गए थे आउटिंग के लिए, तो उन्होंने डेफिनेटली कुछ किया होगा। अब पैसे उसके पास होंगे नहीं, अब उसने क्या करना, अपना जेवर उतारना तो सुबह लेके बाबा जी के पास चले जाना, बाबा जी ये ले मेरा काम करे, मुझे तावीज दे, मेरा खावन मेरे साथ ठीक हो जाए। बजाय के घर में, आपके घर में, मैं ऑडियंस जितनी भी देख रही है सबको कहूंगा, आपके वालिदैन अगर जिंदा हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे, आपके सर पे सलामत रखे, वो आपके लिए दुनिया के सबसे बड़े रूए जमीन पे पीर हैं, इनसे बड़ा पीर कोई नहीं है, ठीक है। आपको कोई भी परेशानी मुश्किल आई है, कोई भी जिंदगी में कोई मसला आया है, सिर्फ 2 रकत नमाज आप नफल पढ़े अल्लाह से, नीयत कर लें हाजत की या अस्तगफार की कि मालिक मैं तुझसे माफी मांगता हूँ, मेरे से कोई गुनाह सरजद हो गया, मैं तेरे आगे सजदा कर रहा हूँ, सर झुका रहा हूँ, मुझे माफ कर दो। उसके बाद अपने वालदैन के पास जाए, उनकी टांगे दुमाएं, उनकी खिदमत करें थोड़ी सी, फिर उनसे कहे जी वो आपके लिए दुआ करें, ले जी 2 से 3 दिन में अगर आपकी वो परेशानी नहीं ना खत्म होती तो आपने मुझे पकड़ लेना। सुभान अल्लाह, ये मेरा चैलेंज था। वाह, ये मेरा चैलेंज, किसी के पास जा रही बात ही क्लियर कर दी कि आप खुद जो है
قرآن و سنت سے ماشاءاللہ کرتے ہیں سب کچھ اور آپ خود مشورہ دے رہے ہیں کہ بابوں کے پاس نہ جاؤ بلکہ قرآن و سنت سے جو آپ کے گھر میں دو بزرگ بیٹھے ہیں ان سے دعا کے لیے کرو اس سے بڑھ کے اور کیا بات ہوگی. فاروق بھائی مجھے یہ بتائیے پھر یہ ایمان کی کمزوری کہا جائے ہمارے معاشرے میں جس طرح کی جو آپ نے مثالیں دی ہیں کہ مس لوگ وہم کی وجہ سے اس طرح کی حرکات و سکنات کر کے اپنا مالی طور پہ بھی نقصان کرتے ہیں اپنی عزت نفس بھی کھوتے ہیں, تو یہ ایمان کی کمزوری ہے یا اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں آپ کے سامنے؟ ایمان کی کمزوری کے ساتھ ساتھ نا سب سے بڑی جو چیز ہے نا وکاس, ہم نے آج تک اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھنے کی اس کے قریب ہونے کی کوشش نہیں کی. اللہ کہتا ہے کہ میں تمہیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں, بے شک. ٹھیک ہے, اب آپ اس کے پیار کو نا ذرا کمپیریزن کریں, تھوڑا سا امیجن کرنے کی کوشش کریں کہ ہماری ایک ماں کا پیار کتنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ 70 ماؤں کے جتنا پیار کرتا ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ کو کبھی بھی کسی پریشانی یا مشکل میں نہیں ڈالتا جو آپ کی برداشت سے باہر ہو. آزمائش آتی ہے آپ پہ, لیکن اس کا بھی سورہ بقرہ کی آخری دو آیات میں اللہ نے ذکر کیا کہ میں کبھی بھی اپنے کسی بھی بندے پہ اس کے بوجھ اٹھانے کی طاقت سے صلاحیت سے زیادہ وزن کبھی بھی نہیں ڈالتا. اب آپ کی زندگی میں کبھی بھی پریشانی یا مشکلات آئی ہیں تو آپ نے اس کو خود سیلف ڈائگنوز کریں, سیلف انالیسس کریں, کنکلوژن کریں یہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہے. پرانے پاک میں سورہ زخرف کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ مجھ رحمان کی یاد سے دور ہوتے ہیں, وہ نماز پڑھنے کا نہیں کہہ رہا, وہ کچھ بھی کرنے کا نہیں کہہ رہا, وہ کہہ رہا صرف میری یاد سے. یاد ہوتی ہے آپ کے اندر زندہ, آپ نے اندر اللہ کو آباد رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہوا, اس گھر میں آپ کے اللہ بچتا ہے یا نہیں بچتا, ٹھیک ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ مجھ رحمان کی یاد سے دور ہوتے ہیں میں ان کے پیچھے شیاطین کو لگا دیتا ہوں, پھر وہ شیاطین اس انسان کو میرے رستے سے دور کرتے چلے جاتے ہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ تم میری طرف ایک قدم کو بڑھاؤ, میں تمہاری طرف 10 قدم بڑھاؤں گا. واہ, ٹھیک ہے. نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے, نماز قائم کرنے کا حکم ہے. یہ بہت سپرلیٹیو رینک ہے. اس سے پہلے بات آتی ہے آپ کے اندر انسانیت پیدا ہو. آپ کے اندر انسانیت کا درد کتنا ہے, آپ کے اندر معاشرتی اخلاقی برائیاں تو نہیں ہیں. جس انسان کے اندر معاشرتی اخلاقی برائیاں ہوں گی اس کی نماز روزہ زکوٰۃ حج کبھی قبول نہیں ہوگا. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے میں تمہارے نماز روزہ زکوٰۃ حج تمہارے منہ پہ دے ماروں گا. پھر ایک طرف یہ اللہ کہہ رہا ہے وما خلقتن جن والانس الا لیعبدون, میں نے جنوں انس کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے, وہ عبادت سب سے بڑی کیا ہے؟ ہلکے خدا کی خدمت. سبحان اللہ. اللہ رب العزت کہتا ہے میں روزے محشر ہر چیز معاف کر دوں گا, حقوق العباد میں نہیں معاف کروں گا. ہم پہ انسانوں کے میں دیکھیں نا, پانچ وقت کی نماز بھی پڑھ رہے ہیں, حاجی بنے ہوئے, اتنی اتنی داڑیاں رکھی ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, جھوٹ بھی بول رہے ہیں, چگلیاں بھی کرا رہے ہیں, گھر میں بہوؤں پہ ظلم بھی کر رہے ہیں, حرام بھی کما رہے ہیں, ٹھیک ہے, زیادتیاں بھی کر رہے ہیں, طلاقیں بھی کروا رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, سب معاشرتی برائیاں, تو پھر آپ کی عبادتیں تو آپ کے کسی کام کی نہیں ہے نا. سبحان اللہ. نماز تو آپ کو بے حیائی سے روکتی ہے. نماز جو ہے وہ آپ کو آپ کے اندر جتنی معاشرتی برائیوں اخلاقی برائیوں ان سے آپ کو بچاتی ہے. اگر آپ کی نماز آپ ان سے نہیں بچا پا رہی تو آپ میں خامی ہے. آپ اپنے اندر وہ خامی کو ڈھونڈیں, وہ خامی کو پھر پورا کریں, ختم کریں اپنے اندر سے اس خامی کو کہ ہاں بھی میرے اندر ایسی خامی کون سی ہے کہ جس خامی کی وجہ سے میں ان پریشانیوں کا شکار ہوں. اب کسی بھی انسان پہ جب برا وقت یا پریشانی مشکل آئے گی تو اس کی دو وجوہات ہوں گی, یا تو وہ اللہ کی پکڑ میں ہے یا اللہ کی طرف سے اس پہ آزمائش آ گئی ہے. بے شک. یہ آپ خود ڈائگنوز کر رہے ہیں. اور بھائی یہ بھی دیکھیں آپ کی بات کی میں تائید ہی کروں گا. یہ بھی کہتے ہیں نا کہ نماز روزہ زکوٰۃ حج تو وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتے ہیں, اور لیکن جو اللہ تعالیٰ حقوق العباد ہیں انسان جب تک جاتی ہیں انسان کے ساتھ کی جاتی ہیں, جب تک انسان معاف نہیں کرتا تو وہ جو رب کائنات ہے اور جو یوم حشر کے دن اس نے تو انصاف کرنا ہے تو وہ بھی تب تک معاف نہیں کرے گا, بے شک آپ کی نمازیں اور حج اور زکوٰۃ ہوں. فاروق بھائی ابھی ہم پروگرام کو آگے لے کے چاہتے ہیں کہ ایک بات تو ہم نے کلیئر کر دی کہ کس طرح مسکنسیپشن ہے اور ایمان کی کمزوری کی وجہ سے ہم کافی خرافات میں پڑے ہوئے ہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا ریئل کیس سینیریو کے پاس بھی آئیں جو کہ اسپرچولی طور پہ جو انسان نے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں شیطانیت اللہ تعالیٰ نے بھی شیطان کا بھی موجود ہے اور جن بھی ہیں جو انسان کو ڈفرینٹ اینگل میں تنگ کرتے رہتے ہیں اور ڈسٹرب کرتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بھی اس کے بارے میں فرمایا ہے. تو ذرا اس طرف آپ بیان کیجئے کہ کالا جادو کی حقیقت کیا ہے اور یہ جو سپر نیچرل چیزیں ہوتی ہیں یہ کس طرح امپیکٹ کرتی ہیں, اور اس کے بارے میں ذرا پلیز.
कुरान पाक में सूरा बकरा की आयत नंबर 36 और 38 और उसके अलावा आयत नंबर 120, इनकी अगर जब आप तफसीर तर्जमे के बाद तफसीर पढ़ेंगे तो आपको इन तमाम चीज़ों की हिस्ट्री मिल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं हम इंसान के वजूद पे, ये हमारे इंसानों का वजूद है क्या। किसी भी इंसान पे जादू होने की या जिन्नात हावी होने की सबसे बड़ी वजह यह है कि जब हम पैदा होते हैं हमारे साथ एक शैतान जिन का बच्चा पैदा होता है, जिसे कुरान पाक में करीन कहा गया है, उर्दू में हमजात कहते हैं, हिंदी में उसे भूत कहते हैं प्रेत आत्मा, और इंग्लिश में उसे स्पिरिट कहते हैं। सोल रूह को कहते हैं, रूह अलग चीज है, ठीक है, रूह और हमजात में फर्क है। अच्छा, अब ये जो हमजात है ना, ये हमारे साथ पैदा होता है खूबोखूब हम जैसा होता है, ठीक है, ठीक है। हम अपने आप को जो ख्वाब में देखते हैं वो हम खुद नहीं होते, हमारा हमजाद होता है। हमारे अंदर जितने शैतानी वसवसे बुराइयां और ये चीजें जो पैदा करता है, जो अंदर हमारे अंदर एक बुराई की आवाज है, वो हमारा हमजाद है, या आप उसको दूसरी जुबान में नफ्स कह लें आप, ठीक है, वो हमारा हमजाद होता है। अब होता कैसे है जादू के, जब हम थोड़े से अपनी लाइफ में डिट्रैक्ट होते हैं, ठीक है, अपने ट्रैक से नीचे उतरते हैं, ट्रैक से नीचे उतरने के बाद क्या होता है कि हम पे ऐसी जो शैतानी मखलूकात है ना, वो हमारे हमले में इंतजार में होती है कि हम कब किसी इंसान पर हमला करें, ठीक है। अब वो हमला रैंडमली भी हो सकता है, कहीं से भी आपको कोई जिन चमड़ गया, आप पोजेस्ड हो गए हैं, कभी कभी जादू से भी होता है, ठीक है। अब जादू या जिन, जादू कैसे होता है कि जादू होता ही है कि कोई भी जादूगर जब कोई जादू का अमल बनाता है या दफीना बनाता है, कोई चीज तैयार करता है, तो उसके बैकएंड पे किसी शैतानी मखलूक को इम्पोज कर देता है, इम्प्लीमेंट कर देता है, उसकी ड्यूटी लगा देता है कि तुमने जाके इस इंसान के हमजाद के साथ अटैच हो जाना, एक अलायंस कर लेना है। उस अलायंस की वजह से क्या होता है, होता ही है कि जब आप अब आपके अंदर बुराइयां आ गई हैं ना, आपकी रूह कमजोर हो जाएगी, जब आपकी रूह कमजोर हो जाएगी ना, तो आपका जो हमजाद है ना, वो आपकी रूह पे गालिब आ जाएगा, ठीक है। आपकी सोल वीक हो चुकी है आपके अंदर बुराइयों की वजह से, तो आपकी जो स्पिरिट है वो आपके सोल पे ओवरकम कर जाएगी। फिर क्या होगा, जब वो ओवरकम किया होगा आपका हमजाद जिन शैतान जिन, तो बाहर से शैतान जिन्नात को भी वो वेलकम करेगा कि आओ भाई, मैंने इस बंदे को कैप्चर किया हुआ, टारगेट किया हुआ, तुम सब भी आ जाओ, हम मिलके इसको काबू कर लें, ठीक है। अब वो बाहर से जादू से आ रही हैं शैतानी चीजें, जैसे भी आ रही हूँ, एक अलग स्टोरी है। अब वो जब शैतानी चीजें आ गई हैं, तो उनका हमारे हमजाद के साथ एक अलायंस हो गया है, एक अटैचमेंट हो गई है, उनकी कोऑर्डिनेशन चल रही है, उनका एक अलायंस चल रहा है उनका, ठीक है, वो हम पे हावी रहेंगी। अब जादू के इलाज में सबसे पहला स्टेप है कि आपकी रूह को वापस बूस्ट अप करना है और उसे लाइंस को तोड़ना है, जो बाहर से शयातीन आए हैं, ठीक है, उनको और आपका जो हमजाद है इनके अलायंस को तोड़ना, ये सबसे पहला स्टेप होता है। अब इस अलायंस को तोड़ने के लिए जो बाहर से आने वाली मखलूक है उसको समझाया जाता है, भाई इस इंसान को छोड़ के चले जाओ, नहीं तो मार खाओगे, फेंटी खाओगे, ठीक है। वो दो से तीन उनको चांस देने होते हैं अकॉर्डिंग टू शरीयत, क्योंकि शयातीन है जिन्नात अल्लाह की मखलूक है, फिर उनको मारना पड़ता है, इनकी भी जान लेनी पड़ती है, वो फिर अल्लाह के हुजूर आपको माफी भी मांगनी पड़ती है, कत्ल तो कत्ल है ना, चाहे शयातीन है, नजर नहीं आते, जिन्नात है, जो भी हैं, लेकिन अल्लाह की तो मखलूक है और हमसे पहले जमीन पे आबाद ही ये थे, तो वो फिर उनको फिर तीन चांस के बाद उनको मारना पड़ता है अगर वो अलायंस नहीं तोड़ते। तो अलायंस तोड़ने के बाद ये हमजाद रह गया और इधर से आपकी रूह रहेगी, फिर आपकी रूह को बूस्टअप करना होता है इबादत के जरिए, आप इबादत करते हैं, इबादत के जरिए जब आपकी रूह बूस्टअप होती है तो ये कमजोर होता है, इसके ऊपर रूह वापस गालिब आ जाती है, एक स्टेप हो गया ये। दूसरा स्टेप ये है कि आपकी बॉडी की इंटरनल प्योरिफिकेशन का ब्लड की, क्योंकि शयातीन जो है इंसान के खून में महलूल होकर गर्दिश करते हैं, ये कुरान में लिखा है, ठीक है। उसके लिए फिर आपको कुछ रेमिडीज देनी होती है, जैसे आप जमजम हो गया, आप जमजम पे कुछ खास आयात की पढ़ाई की जाती है, वो पीना होता है, सेब का सिरका उस पर कुछ खास आयात की पढ़ाई होती है, वो पीनी पीना होता है, कलवंजी के दाने होते हैं ब्लैक सीड, उसके बारे में अफादियत आपको पता है, हर मुसलमान को पता है उसके बारे में, आप सरकार का फरमान है कि इसमें सिवाय मौत के हर बीमारी का इलाज है जी। फिर अजवा खजूर है, अजवा खजूर खानी होती है, और जैतून का तेल पीना होता है, इस तरह की कुछ रेमिडीज है। फिर आपकी बॉडी की प्रोटेक्शन के लिए एक बुलेट प्रूफ जैकेट के लिए आपको तावीज पहनने के लिए देना होता है, ताकि दोबारा बाहर से स्ट्रॉन्ग एंटिटी आके वापस आपके हमजाद के साथ अलायंस ना कर सके, क्योंकि आपके हमजाद और उसके बीच में एक हर्डल आ जाएगी, वो तावीज, ठीक है, वो अकॉर्डिंग टू इस्लाम होना चाहिए, ठीक है, अकॉर्डिंग टू शरीयत, और वो लेदर का आपको कंफर्म नहीं होता किस जानवर का, गाय बकरे का है, वो हलाल है, लेकिन अब ये नहीं पता किसका, तो बेहतर ही आप उसको चांदी के किसी कवर में उसको आप उसको तैयार कर लें, मैं चांदी में देता हूँ।
फारूक भाई, यहाँ पे आपको भी इस तरह के सवाल आए होंगे, मेरे पास भी होंगे। आपने अब तावीज की बात की है, मैं ये जानना चाहूंगा कि नाजरीन कहते हैं और कुछ लोग इससे इख्तलाफ करते हैं और वो कहते हैं कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक कहाँ पे है, क्या हमारे सहाबा ने किया है, क्या हमारे बुजुर्गान दीन में ये इस्लाम की रूह से ऐन हलाल है और ये इस्लाम के मुताबिक है, उसके बारे में आपका क्या कहना है? असल में बात पता है क्या है वकास, हमारी जो कौम है इसने कभी थोड़ी सी एफर्ट नहीं की कि हम कुरान पाक को उर्दू में पढ़ें या मजहब पे रिसर्च करें, ठीक है जी। ये मौलवियों के पीछे लाग पड़ते हैं और मौलवी वो जिन्होंने कुछ पढ़ा नहीं होता। अब जब कोई स्कॉलर फिर कोई नई बात बताता ना या कोई रिसर्च किया हुआ बंदा, उसके ऊपर फिर इन्होंने इख्तलाफ भी करना, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह कि अल्लाह कुरान में कहता है कि मैंने कुरान पाक में सिवाय मौत के हर चीज़ का इलाज रखा है। वो इलाज कहाँ है? वो इलाज आपको ढूंढना है, ठीक है। अब जहाँ तक बात आती है जी, इल्ज़ाम लगाया जाता है कि कुरान पाक को तावीज़ बना के पहनना ये शिर्क है। अच्छा, शिर्क की तारीफ सबसे पहले आप समझ लें। शिर्क उसे कहते हैं कि आप अल्लाह के बराबर किसी चीज़ को ला के उसकी इबादत करें, उसे माबूद माने कि ये मेरा माबूद है। वो शिर्क है, वो कुफर है, वो हराम है, वो गुनाह कबीर है। कुरान अल्लाह का कलाम है, उसको आप जिस मर्जी सूरत में हलाल वे में आप यूटिलाइज करें, उसमें कोई गुनाह नहीं है। लॉजिकली एक मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ठीक। अच्छा, अगर आप उसे हराम या शिरक कह रहे हैं ना, शिरक, तो शिरक मैंने आपको बता दिया, शिरक है कि अल्लाह के अलावा किसी चीज से मदद मांगना या अल्लाह के अलावा किसी को माबूद मानना। तो फिर डिस्प्रिन की गोली खाना भी शिरक है, पैनाडोल की गोली खाना भी शिरक है, डॉक्टर के पास हॉस्पिटल जाना भी शिरक है, अपना बाईपास नहीं हो गया फारूक भाई, वो तो असबाब में आ जाता है। तो फिर ये कुरान की आयत को लिखना भी असबाब में आता है, ठीक। कुरान की आयत को लिखना भी असबाब में आता है कि देखे ना, अल्लाह का कलाम है, आप उसको देखें। आप हर वक्त 24 घंटे वुजू में नहीं रह सकते, 24 घंटे आप मुसल्ले पे नहीं बैठ सकते, 24 घंटे आप सूरह रहमान नहीं सुन सकते, ठीक है, 24 घंटे आप जिक्र इज़कार नहीं कर सकते। तो फिर आप अपनी प्रोटेक्शन के लिए कोई आयात लेके उनको गले में या बाजू पे पहन लेते हैं, ठीक है, तो उसमें कोई अर्ज नहीं है। एक बहुत मशहूर तावीज जिसको हिर्ज कहते हैं, हिर्ज अबू दजाना, वो आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को बुलवा के लिखवाया था। उसका एक वाक्य अगर कहते हैं तो मैं सुना देता हूँ आपको। एक सहाबी थे, उनका नाम था हजरत अबू दजाना। उनके घर में जिन्नात थे और उनको नजर आते थे आग के शोले और उनको हेलुसिनेशन होती थी, आवाजें आती थी, कुछ सुनाई देता था, बिन बिनाट होती थी। वो आप सरकार की खिदमत में हाजिर हुए और उनसे अपना मसला बयान किया, तो आप सरकार ने कहा कि तुम्हारे घर में जिन्नात हैं। और मौला अली को बुलाया और कहा, अली मैं तुम्हें एक तहरीर लिखवा रहा हूँ, वो लिखो। अब वो तहरीर ऐसी है कि जब उसकी आप ट्रांसलेशन पढ़ते हैं तो आप सरकार ने जिन्नात और शयातीन से एक हम कलामी की, एक कम्युनिकेशन की, एक मुकालमा है, कि उनको बताया कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझ पे कुरान नाजिल हुआ है, हमारा योम आखरत के दिन फैसला होगा, मैं इस उम्मत का नबी हूँ। इस तरह से आप सरकार ने कम्युनिकेशन किया और उन पर हुज्जत तमाम किया। आप सरकार ने वो अरबी की कुछ 4-5 लाइनें मौला अली को लिखवाई और कहा, अबू दजाना इसे ले जाओ और इसे ले जाके अपने सरहाने तकिए के नीचे रख के सो जाना। अबू दजाना कहते हैं कि मैं वो नक्श लेके आ गया, वो आयात लेके आ गया, मैंने रात को उनको अपने सरहाने के नीचे रखा और वो जिन्नात कहने लगे कि अबू दजाना इनको हटा दो, ये हमें अजियत दे रहे हैं, हम तुम्हारे घर से जा रहे हैं, हम दोबारा नहीं आएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ठीक है। वो अरबी की आयात हदीस की किताब से आप रेफरेंस ऑब्वियसली बात कर रहे होंगे। हाँ, या गूगल पे सर्च कर लें, गूगल पे सर्च कर लें हिर्ज़े अबू दजाना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि मुझे साथ साथ सवालात भी एक तांता बन गया, आपको शायद नजर नहीं आ रहे होंगे। अरूज अब्दुल हनान हमारे साथ हैं, फरी नाज मेमन राफिया, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी मैं सवालात की तरफ आऊंगा, अभी हम सेर अंगेज गुफ्तगू को कंटिन्यू रखते हैं। आपने शिर्क की बात कर ली, हमने मैं इससे बिल्कुल समझ में आ गई है मेरे इल्म में ये बात, जिस तरह आपने एक्सप्लेन किया, फिर आपने जिस तरह अबू दजाना की, हजरत अबू दजाना की बात की है, तावीज़ उनको पहनाया किया, वो भी समझ में आ जाती है। तो इसका मतलब एक आखिरी जो इल्ज़ाम लगाया जाता है वो बिदत की तरफ लगाया जाता है कि ये बिदा है, तो इसका मतलब आप की हदीस भी आप से ज्यादा बेहतर जानते होंगे कि हर वो चीज जो इस्लाम में नहीं है, जो इनोवेशन होती है, वो आपको रुसवाई की तरफ, वो गुनाह की तरफ लेके जाएगी और एंड में आप यू विल बी इन द हेलफायर। तो इसको आप बिदत के पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरह क्लैरिफाई करेंगे? देखिए वकास, जो बिदत का लफ्ज है वो दीन में किसी चीज को ईजाद करने का, उसका मतलब है कि कोई नई इबादत बना लेना, ठीक है, कोई ऐसी चीज नई बना लेना। फॉर एग्जाम्पल के कोई नमाजों में इजाफा कर दे या नमाजें कम कर दे, ठीक है,
अजान में कोई इजाफा कर दे, ठीक है, या कुरान पाक के बारे में कोई ऐसी बात करे, ठीक है, तो वो बिदअत है। अब कुछ चीजें आपकी अखलाकियात होती है, कुछ चीजें मुआशरत होती है, ठीक है, आप उसको बिदअत में नहीं कर सकते। अब आपने पेंट कोट पहना, मैं क्या कह दूं ये पहनना बिदअत है? ये तो आपका एक आप सोसाइटी में रह रहे हैं, वो सोसाइटी का हिस्सा है, ड्रेस है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। बर्गर शुआर में खाते हैं, बर्गर शुआर में खाना कहाँ लिखा है? अब जो मौलवी कहते हैं ना कि ये बिदत है, मैं उनसे कहता हूँ जी कहाँ पे लिखा है तीन टाइम खाना खाएं? शरीयत में तो दो टाइम खाना, सुबह और शाम को, दोपहर को भी खाना खाते हो, ना खाया करो, ये भी बिदत है, ठीक है। ये जान बूझ के जिद, एक ये कैसा ग्रोह है, एक ऐसा तबका है जिसने एक खास ग्रुप को जरा प्रमोट करने के लिए इसराइल सऊदीया से एड लेके जो है ना उसको प्रमोट किया और इस्लाम को बड़ा बिगाड़ने की कोशिश किया। मैं किसी फिक्र की बात नहीं करता, मैं तमाम मकातब फिक्र को साथ लेके चलता हूँ, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जो अच्छी बात जिस फिक्र में है, जिस ग्रुप में, जिस कम्युनिटी में, उसे अडॉप्ट करो। बिल्कुल, तो आपका मेन टास्क ये होना चाहिए कि आप इंसानियत की फलाह के लिए बात करें, इंसानियत के फायदे के लिए बात करें, ठीक है। अब नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, लोग काला जादू भी कुरान पाक से करते हैं, कुरान पाक की बेहुर्मती की जाती है उसमें, कुरान पाक की तोहीन की जाती है, ठीक है, उससे लोग ये, आप अगर टर्किश सीजन है, डेबी और सिजीन के पहले दो एपिसोड आप देखें तो आपको उसमें नजर आएगा कि काला जादू कैसे हो रहा है, और उसमें उन्होंने दिखाया, पिक्चराइज किया उन्होंने कि कुरान पाक की कैसे बेहुर्मती की जाती है, एक शैतान जिन को अपने पास बुलाना उसे मदद लेने के लिए, और वो इंसान को मारने के लिए, कि अगर आप किसी को कत्ल करते हैं, उसके इंसान को कत्ल करने के लिए आपने जो काला जादू करना है, उस काले जादू से जिस शैतान को आपने बुलाना, उसके लिए आपको कुरान पाक की तोहीन करनी पड़ती है। उस सीजन में ये दिखाया, मैंने तो किताबों में पढ़ा है, लेकिन उस फिल्म में उन्होंने दिखाया वो अल-सिज्जीन में। अच्छा, सही, ठीक है। अच्छा फरूख भाई, अब ये बात मैं आना चाहूंगा, मैं काले जादू पे बात करना चाहूंगा, और अभी सवाल आ रहे हैं कि अब्दुल हनान ने बहुत खूबसूरत बात की, इसका मतलब हमजात को हमारे सारे राज पता होंगे, और वो क्योंकि हमारे साथ रहता है तो वो हम पे क्या हमारे राज और सीक्रेट्स को वो दूसरों के साथ भी शेयर करता होगा, किसी और के हमजात के साथ भी शेयर करता होगा, फिर उस तक नॉलेज पहुंच जाता होगा, वो क्या साइंस है उसके बारे में बताइए प्लीज, उसके बाद में दूसरा सवाल लूंगा। बिल्कुल ऐसे होता है, अक्सर आप कभी किसी स्पिरिचुअल हीलर या किसी ऐसे बंदे के पास जाते हैं तो आपसे कोई बात किए बगैर आपका प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर वो सब कुछ बता देता है। ये वही लोग होते हैं, इन लोगों के पास या तो शैतान जिन्नात होते हैं या इन्होंने अपना हमजात अपने कंट्रोल में किया होता है, मुसखिर किया होता है, ठीक है, वो फिर आपके हमजा से पूछ पूछ के सब कुछ बता रहा होता है, और हमारी यहाँ की कम्युनिटी इंप्रेस हो जाती है, हमारे यहाँ पे लेवल ही ये है कि जी हम क्यों बताएं, आप बताएं। भाई मैं कैसे बताऊं, मैं डॉक्टर हूं, मैंने जब तक आपकी नब्ज नहीं पकड़ी मैं कैसे बताऊंगा आपको क्या मसला है, या जब तक आप नहीं बता रहे कि आपके बॉडी में क्या डिस्टर्बेंस है मैं कैसे बता दूं। लेकिन हमारी यहाँ की जो जाहिल अवाम है ना, उन्होंने एक लेवल ये बना लिया हुआ कि जी जो बाबा जी खुद बताएंगे ना, वो बाबा जी बड़े पहुंचे हुए हैं, ये नहीं पता कि वो बाबा जी काले जादू के बेतार बादशाह हैं, और कब और बाबा जी ने खुद से मुसीबतें आपके पीछे लगा देनी है। ये यहाँ पे ये भी होता है, फॉर एग्जाम्पल आपके साथ कोई मेडिकल या साइकोलॉजिकल इशू है ना, और आप गलती से किसी बाबा के पास पहुंच गए और बाबा काला जादू करने वाला है, तो उसने खुद से काला जादू आपके ऊपर डाल देना है, कोई शैतानी मखलूक आपके साथ अटैच करके आपको घर भेज देगा, दो दिन बाद फिर आप बाबा जी को फोन करेंगे, बाबा जी मुझे ये हो गया, बाबा जी मुझे ये हो गया, फिर बाबा जी ने कहना इतने पैसे भेजो, इतने पैसे भेजो, इतने पैसे भेजो, फिर वो सिलसिला शुरू हो जाता। सही, अच्छा, तो अब हमजात को काबू करना, हमजात को काबू करना, इसको मुसखर करना, अपने कंट्रोल में लाना, ये शिर्क है, गुनाह है, कुफर है। हिप्नोटिज्म की जितनी प्रैक्टिसेस हैं वो इसी में आती हैं, शीशा देखना, सूरज को देखना, किसी चीज के ऊपर टिकटिकी बांध के देखना, ये सारी प्रैक्टिसेस हमजात काबू करने में आती हैं। मेरा लास्ट शो डॉक्टर मोइज़ हुसैन है, पाकिस्तान के माइंड साइंस है, PhD, उनके साथ समा टीवी पे इसी पे हुआ था कि मैं हिप्नोटिज्म को अकॉर्डिंग टू इस्लाम जायज नहीं समझता, क्योंकि उसकी जितनी प्रैक्टिसेस हैं वो सारी हमजात मुसखिर करने वाली हैं, और हमजात में बांध देना उसको मुसखिर करना कुफर है, गुनाह है, शिर्क है। कुफर गुनाह शेख तो हो गया हमजात को काबू करना, लेकिन हमने उसके ऊपर डोमिनेंट भी करना है, अपनी रूह को भी गालिब करना है ताकि वो हम पे हावी ना, और दूसरे वो आपने इबादत से करना है, वो आपने इबादत से करना है बस। ठीक ठीक ठीक, सही, इबादत में चाहता हूँ भाई, आप थोड़ा सॉरी माजत खाऊँ मैं, क्योंकि हम टाइम के लिहाज से मेरे पास बहुत सवाल भी मैंने लेने हैं, इंडिविजुअल्स भी के सवाल भी हैं जो काफी इशूज से गुजर रहे हैं,
मैंने आपको इसलिए बोला था ये एक एपिसोड में कुछ नहीं हो सकता। बिल्कुल मुझे वही लग रहा है। अब मेरी आंखें जो हैं दो तीन डिफरेंट स्क्रीन्स पे जा रही हैं जहां पे मुझे सवालात आ रहे हैं। अब मैं ये चाहूंगा ये बता दें काला जादू की क्या डेरिवेशन है और दूसरे मजाहिब के लोग जो हैं वो क्या बिलीव रखते हैं। सिर्फ मुसलमानों पे तो काला जादू नहीं होता होगा ना, पहले काला जादू पे बात कर लेते हैं। इसकी हकीकत क्या है, इसका लफ्ज कहाँ से निकला है, डेरिवेशन कहाँ से, और बाकी मजाहिब के लोगों में ये क्या चीज किस तरह पाई जाती है उसके बारे में भी बताएं। कुरान पाक में जो सूरह नंबर 120 मैंने शायद आपको बताई, शायद इसकी 120 हो गई है, 128 ऐसी होगी, ऊपर नीचे थोड़ा सा होगा। इन्नी जाइलुक फिलर्ज खलीफा, यहाँ से आज शुरू होती है। अल्लाह ताला ने जो फैसला किया कि मैं जमीन पे इंसान को अपना खलीफा अपना नुमाइंदा बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो हुआ ये कि कुछ फरिश्तों ने इतराज किया, अल्लाह तूने इंसान से पहले जिन्नात को जमीन पे अपना खलीफा अपना नायब अपना मुकर्रर बना के भेजा, जिन्नात ने भी खून रजी की, फिर हमें जाके जिन्नात को मार के जमीन की सफाई करनी पड़ी, अब इंसान भी ऐसी करेगा। तो ये जो इतराज जिन्होंने किया था तकरीबन 400-500 फरिश्तों का ग्रुप था एक, ठीक। इस ग्रुप में सबसे आगे जो दो फरिश्ते थे उनका नाम था हारूत और मारूत, ठीक है। इन्होंने अल्लाह से कहा कि अल्लाह पाक ये मामला जो है ना वो बड़ा ख़राब हो जाएगा अगर इंसान ज़मीन पे चला गया। अल्लाह ताला ने इनको मना किया, अल्लाह ताला ने कहा कि अगर तुम फरिश्ते और तुम मासूम हो तो ये मेरी अता है तुम पे, इसमें तुम्हारा कमाल नहीं है। मैं अगर तुम्हें आज इंसान तुम्हारे अंदर मासूमियत की या असमत की चादर तुम्हारे सर से हटा लूँ और तुम्हारे अंदर इंसानी ख्वाहिशात डाल के तुम्हें ज़मीन पर भेज दूँ तो तुम भी वही सब कुछ करोगे, तुम फरिश्ते नहीं रहोगे। उन्होंने कहा कि ठीक है अल्लाह पाक हमें भेज दे। ये जमीन पे आए, इनको अल्लाह ताला ने ना कुछ गुनाह करने से मना किया था, ठीक है। और ये काले जादू में सिर्फ ढाई लफ्ज है, कोई लंबा कुछ नहीं करना था, सिर्फ ढाई लफ्ज। जैसे ये आ रहा ना वीकली शो लाइव, ये तीन लफ्ज है, तो वीकली शो दो लफ्ज और एक आधा लफ्ज, इतनी सी स्टेटमेंट है काला जादू, बस और कुछ भी नहीं है उसके अंदर। आपकी शैतान के साथ एक दोस्ती और एक अलायंस हो जाता है वो सिर्फ ढाई लफ्ज है। वो ढाई लफ्ज जिस इंसान ने सीख लिया उसका दुनिया आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, कोई भी हिस्सा नहीं है उस इंसान का अपना दुनिया और आखिरत में। वो दार इस्लाम से खारिज है, वो दार इस्लाम से खारिज है। तौबा कर ले सच्चे दिल से तो अल्लाह ताला की ज़ात गफूर रहीम है, वो माफ करे, उसका अल्लाह का मामला है। लेकिन अगर जब आपने इसमें कदम रख दिया तो आप इस्लाम से आउट हो चुके हैं। अब वो दो फरिश्ते आए, वो लेके आए थे काला जादू और उन्होंने लोगों को मना भी किया कि ना सीखो, और वो आज तक उन्होंने फिर वो जो गुनाह अल्लाह ने उनको सीख करने से मना किया उन्होंने वो गुनाह भी किए थे हारूत और मारूत ने, और अल्लाह ने फिर उनको कहा कि अब तुम्हें आखिरत में सजा दूं या दुनिया में सजा दूं, तो उन्होंने कहा आखिरत का अजाब हम नहीं बर्दाश्त कर सकते, हमें दुनिया में सजा दे दे। तो बाबुल शहर है इराक में, उसके वीरान जंगलों में कहीं पे सहरा में कोई कुआं, वहां पे ये उल्टे लटके हुए हैं ये दोनों फरिश्ते आज तक, ठीक। ये मैंने किताबों में पढ़ा, लेकिन ये जिक्र कुरान पाक में भी है कि हारूत और मारूत बाबुल शहर में काला जादू लेके उतरे थे। काले जादू की जो मुख्तसर डेफिनेशन है वो आप ये समझ लें कि अपनी जायज या नाजायज ख्वाहिशात की तकमील उनको पूरा करने के लिए, अपने मकासद को पूरा करने के लिए आप अल्लाह को छोड़ के शैतान से मदद लेते हैं, शैतान से अलायंस कर लेते हैं, इसका नाम काला जादू है बस। अगर अल्लाह ताला ने काला जादू पाकिस्तान से बाहर बहुत ज्यादा है, मेरे ज्यादातर केसेस जो है वो बाहर के पाकिस्तान के लोगों को मैं कम डील करता हूँ, उसकी वजह ये यहाँ के लोगों का माइंड सेट वो पीरों बाबू वाला बना हुआ है, बाबा जी मेरा काम कर दे मैं आपको खुश कर दूंगी। अब वो खुश करने वाले सेंटेंस को बाबा जी किस सेंस में ले जाए, वो बाद में फिर बात फिर वो सेक्सुअल हैरेसमेंट तक आ जाती है, फिर बड़ा बड़ा कुछ होता है पाकिस्तान में, आप रोज चैनल्स पे देखते हैं या सोशल मीडिया पे भी देखते हैं। बिल्कुल। अच्छा अभी मैं सवाल लेना शुरू करूंगा क्योंकि हमारे पास वक्त का भी हमने ख्याल रखना है। अरूज ने सवाल किया कि हाउ डू वी डिफ्रेंशिएट बिटवीन बदनजर इवल आई में क्या फर्क है, ब्लैक मैजिक में क्या फर्क है, क्योंकि आपने जिन्नात की बात की शैतीन की बात की। अभी मैं बदनजरी पे आना चाहूंगा क्योंकि जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है ना कि कमोबेश के ऊंट बदनजर वो चीज है कि ऊंट को हंडिया तक पहुंचा दे, और बदनजर की वजह से ही इमवात बहुत ज्यादा होंगी। यानी मेरे पास एक हदीस है अल सनद अल
सहिया की कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात क्लियरली लिखी हुई है कि मेरी उम्मत में अल्लाह की किताब लोहे महफूज है, इसके फैसले और तकदीर के बाद सबसे ज्यादा तादाद नजर बद के असरात से मरने वालों की होगी, और नजर बद एक अच्छे भले इंसान को कब्र में और ऊंट की हंडिया में दाखिल कर देती है। ये सहिया की हदीस है। तो मैं चाहूंगा कि आप इसके बारे में बताइए और इसके बारे में भी बताइए कि किसी को तो नजर लगती नहीं है, वो तो पूरी दुनिया के जो सेलिब्रिटीज हैं उनको नजर नहीं लगती, हम में से कोई बच्चे की फेसबुक पे तस्वीर लगा दे तो हमारे बुजुर्ग बड़े कहने लग जाते हैं भाई कि नजर लग गए कि आज तक उसी पढ़ो या ना लगाओ या ना शो ऑफ करो, तो इसके बारे में बताइए। असल में ये सबसे बड़ा मिसकंसेप्ट है कि जी सेलिब्रिटीज को नजर नहीं लगती, सेलिब्रिटीज के कोई पीर साहब नहीं होते, सब झूठ है। आपके जो अमेरिका के लास्ट इलेक्शन हुए ना, तो डोनाल्ड ट्रंप की एक कोई पीरनी थी, वो इंटरनेट पे आई थी, वो वीडियो भी थी, उसके न्यूज में भी आया था, उसके लिए खड़ी होकर प्रेयर्स करवा रही थी डोनाल्ड ट्रंप की कोई पीरनी थी कोई लड़की। ठीक है, दुनिया में जितने भी बड़े लोग हैं वो किसी ना किसी ऐसी इस शख्सियत के साथ, ऐसी पर्सनैलिटी के साथ अटैच रहते हैं। ठीक है, और कुछ पर्सनली वो ऐसी चीजें परफॉर्म करते हैं जिससे वो सिक्योर रहते हैं, अपने आप को सेफ रखते हैं। अब जहां तक बात आई अरूज के सवाल की कि नजर, बुरी नजर और काला जादू में फर्क कैसे किया जाए, तो बुरी नजर आपको जो लगती है वो टेम्परेरी होती है। बुरी नजर की आपको साइंटिफिकली या टेक्निकलिटी में समझा दूं, बुरी नजर होती क्या है, फॉर एग्जाम्पल अरूज के बारे में बात करते हैं। कोई शादी का फंक्शन था, अरूज वहां तैयार होकर चली गई। ठीक है, अब उधर 200-300 लोगों ने खाना खाया, किसी को फूड पॉइजनिंग नहीं हुई, अरूज को वॉमिटिंग स्टार्ट हो गई है, फूड पॉइजनिंग हो गई है। ठीक है, अरूज को नजर लगी है। अच्छा, अरूज को कोई स्किन की प्रॉब्लम होगी, स्किन की जो 90% बीमारियां वो नजर बद की वजह से होती है। ठीक है, अब इसका होता क्या कि जो जिस इंसान की नजर लग रही है ना, उसका हमजाद आपके हमजाद के साथ आके थोड़ी देर के लिए छेड़खानी करता है, उसके लिए फिर कुछ विर्द कुछ जिक्र बताए गए हैं। सूरह तौबा की आखिरी दो आयात हैं, सूरह बकरा की आखिरी दो आयात हैं, इनको ताकत आ 3, 5, 7, 11 मरतबा पढ़ के अपने ऊपर फूंक लें। या मैंने सूरह इखलास का एक हिसार बताया कि जब भी घर से निकले वो 7 सिमत में सूरह इखलास का हिसार है, वो करके आप जाएं, आप बुरी नजर से जादू के हमलों से इन चीजों से महफूज रहेंगे। जहां तक बात आती है काले जादू को सेल्फ डायग्नोज या सेल्फ एनालिसिस करने की, वो ये है कि सबसे पहले जब आप पे काला जादू होगा तो आपकी ये चीजें स्टिफ हो जाएंगी, इसका आपको मेडिकल में और साइकोलॉजिकली कहीं पे भी सोल्यूशन नहीं मिलेगा। दूसरी चीज ये होगी कि ये चीज आपकी ऐसे स्टिफ रहेगी, जकड़ी रहेगी, जैसे किसी ने जकड़ी हुई है। तीसरा क्या होगा, आपके ख्वाब डिस्टर्ब हो जाएंगे, आपको ख्वाब में बड़े बड़े जानवर, कब्रस्तान वीराना, गंदगी, नापाकी, खून खराबा, ठीक है, जो चीज जिन चीजों से इंसान परेशान होता है या खौफजदा होता है ना, वो चीजें आपको ख्वाब में नजर आएंगी। तीसरा सिम्टम क्या होगा कि आपके कपड़े फटना शुरू हो जाएंगे, उनमें सुराख हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली होल हो जाएंगे। चौथा सिम्टम ये आपको महसूस होगा, आपकी बाजू पे चूंटी चल रही है, आप ऐसे हाथ करेंगे तो कुछ नहीं होगा। ठीक है, या आपकी कमर पे कोई चूंटी, आप ऐसे हाथ करेंगे तो कुछ नहीं होगा। इस तरह तकरीबन 35-40 सिम्टम हैं जादू और जिन्नात को डायग्नोस करने के। सही, ठीक, ठीक है। तो नजरेबाद का तो ये है ना कि आपको जैसे लग रहा है ना, और नजरेबाद के लिए सबसे ज्यादा बेहतर यह है कि आप अपनी डेली रूटीन में सदका अपनी एक रूटीन का हिस्सा बनाएं, कि आप सदका दिया करें। सदका जो है वो रद्दुल बलाए मौत को भी टाल देता है। ठीक है, तो जितना आप सदका देते रहेंगे बुरी नजर, क्यों, क्योंकि उसकी वजह यह कि आपने अपनी हर चीज में अल्लाह को शामिल किया ना। देखें, आपको जिंदगी गुजारने का ना बड़ा आसान सा कुलिया एक फार्मूला बताने लगो, जिंदगी में जो भी काम करने लगे हैं ना उसमें अल्लाह को शामिल कर लें, आपका नुकसान नहीं होगा। ठीक, अच्छा, अब मैं ना कुछ इंडिविजुअल मसले पे आना चाहूंगा जो मेरे पास कुछ हुए, मेरे व्यूअर्स ने आपको माशाल्लाह फॉलो करते हैं और इसकी व्यूअर की तवज्जो से आप तक सवाल पहुंचाना चाह रहे हैं और नाम जाहिर नहीं करना चाह रहे, और मैं चाहूंगा जो चाहते हैं कि डॉक्टर फरूख शाह साहब से रब्ता करें वो हमसे नंबर ले सकते हैं और इनका पेज भी है, इनसे उन पर रब्ता कर सकते हैं बाद में। अब मैं कुछ सवाल लेना चाहूंगा कि एक खातून है, उन्होंने सवाल पूछा है कि उन पे जादू है या इल्यूजन है, इसका किस तरह पता चलेगा? यानी हम जिस तरह आपने पहले मेंशन कर दिया कि लोग काफी मिसअंडरस्टूड हो जाते हैं, जो आपने मिसाल दी है कि जॉब पे बंदा गया उसको मसले मसाइल हुए, लेकिन आप बताइए कि जादू में और वाकई ये कोई सुपरनेचुरल चीज है उसमें और आम मेडिकल साइंस के कोई मसला होगा उसमें किस तरह फर्क करेगा इंसान? देखे ना वकार, अगर तो मेडिकल इशू है ना, साइकोलॉजिकल या मेडिकल जो भी, तो वो तो दवाइयों से ठीक हो जाएगा ना,
अच्छा अगर वो दवाइयों से नहीं ठीक हो रहा तो फिर तो 110% ये आपको पैरानॉर्मल इशू है। इसके लिए आपको किसी स्पिरिचुअल हीलर एक्सरसिज्म जो लोग करते हैं एग्जॉर्सिस्ट हो ये उनके साथ आपको कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा अगर आपको। और वैसे भी कोई भी आपकी बीमारी हो 6 महीने तक अगर डायग्नोज नहीं हो रही या दवाइयों से ठीक नहीं हो रही तो आपको फिर दवाइयाँ छोड़ के जो है ना उसका रूहानी इलाज करवाना चाहिए। ठीक है, उम्मीद करता हूँ खातून आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा और मैंने एंटरटेन कर लिया है। एक और सवाल आया मेरे पास जो मेरे भी रोंगटे जिससे खड़े हो गए हैं फरूख भाई, आई होप कि आप उसका जवाब दे पाएंगे कि एक भाई हैं यहाँ पे ही हैं कहीं ऑस्ट्रेलिया में, तो उनकी कमर पे काफी इस तरह लकीरें पड़ी जिस तरह किसी ने सुई के साथ लकीरें मारी और कभी उनके ऊपर पानी की छींटे पड़ते थे और कभी वो उनपे इस तरह के असरात होते थे, उनकी तबीयत भी बहुत ज्यादा खराब रहती थी। तो अब इस सवाल को आप कैसे लेंगे, अब मेरे लिए तो ये समझने से बाला ताक है कि एक कमर पे पूरी लकीरें पड़ी हुई जिस इंसान के, उसने काफी लंबा मैसेज किया मैं थोड़ा सा मार्किंग होती है ऐसे लाइन होती है वो पोजेस्ड है, सुई के साथ उसकी कमर लाल और लाल हुई हुई है, वो सुई के साथ नहीं लिखा हुआ, उसके साथ शैतान जिन अटैच है जो कि अपने नाखून से उसकी कमर को या उसके जिस्म को खरोंचता है। अल्लाह हू अकबर, ठीक है, इनके हमजात की शैतानी है। नहीं नहीं हमजात की शैतानी नहीं, ये जादू भी हो सकता है या कोई वैसे भी कोई रैंडमली भी शैतान जिन अटैच हो जाएगा, लेकिन ये कोई जिन इनके साथ अटैच हुआ हुआ है, शैतान जिन शैतान है वो जादू से भी हुआ हो सकता है या किसी ने भी किया हो सकता है या रैंडमली भी अटैच हो जाता है। कुछ लोग शराबे पीते हैं वहां पे जना करते हैं, उनकी रूटीन होती है शराब जना, उनके साथ भी ये इशू स्टार्ट हो जाते हैं। सही, दूसरा मैं सवाल ये करना चाह रहा हूँ कि आपको पता है कि यहाँ पे रिश्तों के कितने मसले मसाले हमारे बहनों बेटियों के, खास तौर पे यहाँ पे भी हैं पाकिस्तान में भी हैं, तो क्योंकि हम मीडिया से हमारा ताल्लुक है तो हमें काफी इनबॉक्स में मसले मसाइल आते हैं, और ये एक बिलखसूस सवाल आया कि क्या किसी रिश्ते की खत्म होने की तलाक की वजह भी जादू हो सकती है, जो या भी ये भी मिसकंसेप्शन है। दुनिया में जो सबसे पहला जादू किया था ना हारूत और मारूत ने आगे, वो मियां बीवी में जुदाई का था और शैतान का सबसे पसंदीदा अमल है, मेजोरिटी तलाकें जादू से होती हैं। अल्लाह अकबर। अब आपके पास एक पेशेंट आएगा फरूख भाई, वो बोलेगा कि मेरा मेरे शोहर की और मेरी आपस में नाचाकी चल रही है और उसको और एग्जैजरेट करेगी बात को, कोई खातून आती है आपके पास तो आप क्या कर सकते हैं, आप क्या बताएंगे कि ये आप इसके मामलात हैं काउंसलर को देखो। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ऑस्ट्रेलिया में एक से बढ़ के एक मेंटली काउंसलिंग है, मैरिज काउंसलर मैट्रिमोनियल काउंसलिंग होती है यहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन जो रिलीजियस परस्पेक्टिव से जो स्पिरिचुअली परस्पेक्टिव से वो बहुत चीज मिसिंग है। तो अब किसी मियाँ बीवी में नाचाकी हो रही है तो उसमें आप क्या रेस्क्यू कर सकते हैं कि डैमेज वुड नॉट बी डन कंप्लीटली। रिलीजियस स्पिरिचुअल अमूदर आके शुरू कर लेते हैं। मोस्ट वेलकम, आप आए इंशाल्लाह फिर हम यहाँ पे भी आपका समा टीवी की तरह लाइव और वीकली प्रोग्राम शुरू करें इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उसके लिए ना सबसे पहले तो ना कम्युनिकेशन करनी पड़ती है, कुछ मियाँ बीवी तो वैसे ही बता देते हैं ना सिम्टम, जी हमारे अंदर ये चेंज आया अचानक से, ये हुआ कपड़े फट रहे हैं या बाल मिल रहे हैं या तकिए में से तावीज़ मिल रहे हैं, ठीक है वो चीज़ें कुछ लोगों के घर में हैपनिंग्स होना शुरू हो जाती है पैरानॉर्मल, तो वो वहीं से डायग्नोज हो जाता है फौरन से पहले कि भाई ये काला जादू का मामला है, ठीक है क्या। तो कुछ लोगों के साथ साइकोलॉजिकल इश्यूज भी होते हैं, मैं तो पहले डायग्नोज करता हूँ, जहाँ सिम्टम सामने आ गए तो उसके बाद मैं इसको ज्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करता, मैं फौरन इसके सोल्यूशन की तरफ आता हूँ। अच्छा मैं आपको अपने आप को दिखाना चाहूंगा फरूख भाई, आपको मेरे पास मेरा आपके पास होना लाजमी है या आप मुझे रूहानी तौर पे देख सकते हैं बता सकते हैं? नहीं, ऑनलाइन ऑनलाइन भी चेकअप हो जाता है। ठीक ठीक ठीक, मैं चाहूंगा आप अपने माजी के कुछ इंसिडेंट्स अपने पेशेंट्स के कुछ आप, मैंने क्योंकि सुने हुए हैं जो कब्र की मिट्टी की वो जो एक इंसिडेंट आपने कहीं पे बताया था किसी शो में, और वो एक लड़की बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी, कुछ इस तरह के आप बताएं कि नाज़रीन को पता चलें कि काला जादू कितना सख्त होता है और इसकी हकीकत ये एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम है हमारे मुआशरे में, कोई अपने पास की आप पेशेंट्स की कहानी बताइए आप प्लीज। पेशेंट्स की कहानी में से यही सुना दूं जो आपने सुनी हुई है या कोई और? जी जी बिल्कुल। और उसका आपने इलाज कैसे किया? इलाज में फिर सारा कुछ डिस्क्लोज नहीं ना करूंगा, कुछ सीक्रेट्स भी होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, कीप योर सीक्रेट्स इंशाल्लाह। नहीं मैं वैसे लोगों को सेल्फ ट्रीटमेंट बताऊंगा, मैंने वैसे एक इंटरव्यू दिया हुआ है सेल्फ ट्रीटमेंट पे, ये जरूरी नहीं है आप किसी हीलर के पास ही जाएं और हीलर आपका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, नो आप अगर खुद इतने इंटरनली स्ट्रांग है, आपकी विल पावर स्ट्रांग है, आप डिटरमिन है,
तो आप घर बैठ के अपना स्पिरिचुअल ट्रीटमेंट खुद भी कर सकते हैं जी, जरूर। उसके लिए आपका स्ट्रॉन्ग होना और विल पावर होना बहुत जरूरी है। केस ऐसे था कि मेरे पास एक केस आया था, एक लड़की थी बच्ची, वो एक स्कूल में पढ़ती थी, उस स्कूल में जो टीचर गवर्नमेंट स्कूल था उसके जो टीचर्स थे वो सब मेल थे। उसके जो एक टीचर थे ना उसकी उन पर नजर थी और वो जो टीचर थे उनको बाप दादा की तरफ से काला जादू ट्रांसफर होके मिला हुआ था। उन्होंने सोचा था कि बच्ची जवान होगी तो मैं इसे शादी कर लूंगा। हुआ यही कि वो गांव के ना वो चौधरी टाइप लोग नहीं होते, बड़ा एक असर रसूख होता है गाँव में, बड़ा नाम होता है, पॉपुलर होते हैं, उनकी बेटी थी वो। वो भाग भाग के जाए कि जी मैंने तो शादी इनसे करनी है। वो तंग आकर उनके घर वालों ने ना उसको ना घर में ना बड़ा वो जंजीरों में बांध कर बड़ा कैद वगैरह करके रखा हुआ था। उस लड़की को खिलाई हुई थी उसने मसान, मसान कहते हैं हिंदू मुर्दे की राख को। जब हिंदू किसी मुर्दे को जलाते हैं तो उसकी खोपड़ी टूटने के बाद ना उसके जो लवाहकीन है वहां से चले जाते हैं। फिर उसके बाद कुछ जो काले जादू वाले लोग हैं वो उस जलती चिता के पास आके बैठते हैं जमीन पे, कुछ स्पेशल शेप में ना कील लगा के तो उसके ऊपर लाल धागा लपेट के तो उसके अंदर बैठते हैं और हवन जलाते हैं और कोई पूजा करते हैं। फिर वो जलती चिता में से ना एक शोला उड़ के आता है, फिर वो जो धागा आपने जिस डायरेक्शन में बांधा है उसके ऊपर चलता है वो शोला, घूमता रहेगा जिस डायरेक्शन में जिस शेप में वो होगा। वो जब उनकी पूजा खत्म होती है जहां पे वो शोला बुझ के गिर जाता है ना वहां से वो राख इकट्ठी करके रख लेते हैं, उसमें वो हिंदू मुर्दे का हमजाद कैद होता है। अब वो जो राख है वो पता है कितनी सी काम करती है, ये मोबाइल देख रहे हैं, मोबाइल की स्क्रीन पे अगर डस्ट है ना, डस्ट मट्टी है, तो मैंने इसके ऊपर अपनी उंगली को ऐसे रब किया, उंगली रब करने में इसमें जितनी सी डस्ट लगेगी ना सिर्फ उतनी सी राख है जिसका काम है सारा। और ये बिकती है, ये बहुत महंगी बिकती है। अब हिंदुओं में राख से काम होता है, हमारे यहाँ पे कब्रों में दफनाया जाता है, क्रिश्चियंस की कब्र में दफनाते हैं जाके काले जादू के दफीने बना के पुतले वगैरह और जो भी चीजें, फिर हमारे मुसलमानों की कब्रों में भी दफनाते हैं। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। मेरे पास मौज़म अली जब इलाज कर रहे थे तो फिर वो कुछ चीजें तैयार की, उसको कुरान पाक की 5-6 सूरतों की पढ़ाई करके ना, तो वो उसकी खाला थी, उन्होंने वो गुलाब जामुन यहाँ पे मिलते हैं वो डबल साइडेड होते हैं, दो तरफ से खुल जाते हैं, उसके बीच में ना उसके बीच में खोया लगा होता है, उसकी दो लेयर्स होती है, तो उन्होंने वो खोल के ना उसके अंदर आके तो उसको खिलाया, अच्छा ठीक है हम तेरा रिश्ता इसी के साथ करेंगे। खाला ने जब उसको करा दिया तो 10 मिनट बाद वो कहती है मुझे कहाँ पे लेके आए आप, मैं यहाँ कैसे आई हूँ। सुभान अल्लाह, वो लड़की का जो दिमाग था वो टोटली कंट्रोल था उसके। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फिर एक और वाक्य आपको सुनाता हूँ, ये बड़ा खौफनाक है, इसमें उस औरत की जिंदगी बेचारी की खराब होगी और ये एक नावल में भी मैंशन है, किसी नावल में या किसी मैगजीन में भी मैंशन है ये वाक्य, और सेम ऐसा केस मैंने डील भी किया हुआ। एक औरत थी, उसके घर औलाद नहीं हो रही थी। अब गली मोहल्लों में ना लोग गांव वगैरह में ना मोहल्लों में जाते हैं और मस्जिदों में जाते हैं, तो वहां पे पता चला भाई के जी ये घर की औरत है, इसके घर औलाद नहीं हो रही, बड़े अमीर है और बड़ी खूबसूरत औरत है। अब ये बात चली गई बाबा जी तक, बाबा जी आए, पहले तो मस्जिद में नमाज वगैरह पढ़ी, उसके बाद एक बड़ा एक साधु का एक रूप अपना के तो भी जी वो उनके घर का जाके दरवाजा खटकाया, बेटे मुझे कुछ पानी चाहिए, वो पानी लेके आई, तो फिर बाबा जी ने उसको बताया कि भाई तुम्हारा चेहरा देख के मुझे नजर आ रहा है तुम्हें जिंदगी में बड़े दुख हैं, तो तुम ऐसे हो तुम वैसे हो, तुम्हारे घर औलाद नहीं है, कुछ साइकोलॉजिकली ना कुछ वो पॉइंट्स मारे बाबा जी ने, वो पॉइंट जो थे वो 100% जाके लगे, क्योंकि बाबा जी को पहले रैकी हुई थी, उनको इन्फॉर्मेशन मिल चुकी थी। वो लड़की बड़ी होगी बाबा जी से, बाबा जी कहते हैं कि अंदर से ना ताजा दूध लेके आओ बकरी का, तो अंदर से दूध ले गई बकरी का, बाबा जी ने कुछ कागज के ना उसको कुछ तावीज लिखे ना तो उसने दूध में घोल के दिया, उसे कहा बेटे तुम पी लो और तुम्हारी शादी हो जाएगी, वो तुम्हारे घर बच्चा हो जाएगा। उसने वो पी लिया, बाबा जी उसके बाद मस्जिद आ गए। शाम को
वो जो लड़की है वो अपने खामन से कह मुझे तलाक लेनी, मैंने तो उस बाबे से जाके शादी करनी है, मैंने तो उस बाबे के साथ रहना। अपने घर से सारा जेवर उठा के अगले दिन सुबह वो उस बाबे के साथ भाग गई और उस बाबे ने उसे कोठे पे बिठा दिया, उसे प्रोस्टिट्यूट बना दिया। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। क्या माइंड उसके इस कदर कंट्रोल में आ चुका अल्लाह ताला हम सबको अमान में रखे, हफ्ज़ अमान में रखे, शैतान के शर से, हासिद के हसद से महफूज रखे। मैं चाहूंगा अपनी गुफ्तगू का बिल्कुल इसी तरह कंटिन्यूटी रखें। हम चाहते हैं थोड़ी सी ब्रेक लें और इसके बाद मुलाकात करते हैं और फिर अपनी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। मौज़म ने सवाल किया गिदर सिंगी के बारे में, हम ब्रेक के बाद आपसे पूछेंगे ये गिदर सिंगी की क्या साइंस है या मिथ है। वी विल सी यू आफ्टर ब्रेक। Meet Dr. Hira. She has just moved from a big city to a regional town for work with her family. They have got a problem. They don't have any halal certified butcher or access to a wide range of Meet Ahmed. He has just moved from a big city to a regional town for work with his family. They have a problem. They don't have any halal certified butcher or access to a wide range of international groceries in his regional town. Thankfully, they don't have to compromise on anything because Ahmed just found नाजरीन बहुत शुक्रिया। हम वापस आए, हमारे साथ डॉक्टर फरूख शाह साहब लाहौर से लाइव मौजूद हैं, वॉइस ऑफ ऑस्ट्रेलिया पे हमारे पास सवाल आ रहे हैं। मौजम ने लास्ट सवाल किया था कि गीदर सिंगी के बारे में कुछ रोशनी डालें, इसका जादू से क्या ताल्लुक है और आप थोड़ा बताना चाहेंगे फरूख भाई। गीदर सिंगी जो है ना वो इसका जादू से ताल्लुक ये है कि लोग इस पे जादू करते हैं, वैसे इसका जादू से कोई ताल्लुक नहीं है। इसके बहुत से फायदे हैं ठीक है, लेकिन लोग इसे मिस यूज करते हैं। मिस यूज तो फिर किसी भी चीज का ना, आप दुनिया में किसी भी चीज का मिस यूज कर सकते हैं। गिद्दड़ सिंगी का बजाते खुद जादू से कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक सही। अब एक सवाल आया है कि उसने जनरल बात की है फरूख भाई कि एक आदमी के किसी के साथ नेगेटिव वाइब्स हैं, कुछ हालात ताल्लुकात अच्छे नहीं है, बीवी के शौहर के साथ अच्छे नहीं है, शौहर की बीवी के साथ नहीं है, लेकिन वो फिर भी ऑफ कोर्स साथ रहना चाहते हैं, दिलों में अपने जो खलफिशात हैं दूर करना चाहते हैं। इसी तरह जॉब पे एक इंसान से कंटिन्यूसली आपको नेगेटिव एटीट्यूड मिलता है, नेगेटिव वाइब मिलती है, वो आपको डिसलाइक करता है, बट यू आर ऑन द अंडर देयर और उसके साथ आप काम कर रहे हैं, लेकिन उसको अपने दिल में साफ साफ रखने के लिए और उसका बिल्कुल नेगेटिविटी खत्म करने के लिए आप इसके बारे में क्या कहेंगे? देखें इसके लिए तो ना कुरान पाक की इज़कार है ठीक है, कुरान पाक की कुछ आयात हैं, कुछ सूरतें हैं, वो आप पढ़ें तो आप दुश्मनों के, शयातीन के, बुरे लोगों के, उनके शर से महफूज रहते हैं, अल्लाह की पनाह में रहते हैं। चाहे इंसान जितना मर्जी प्रोपोगंडा कर ले, जितनी मर्जी साजिशें कर ले, अल्लाह ताला की जात आपको फिर उससे महफूज रखती है। सही। उसमें तो आपको कि बाबा के पास जाने की जरूरत नहीं है कि बाबा जी से जाके फलां तवीज करा लें, फलां तवीज करा लें, वो फिर गुनाह है, क्योंकि कुरान में या इस्लाम के अकॉर्डिंग आपको कोई चीज ऐसी नहीं मिलेगी जो किसी के नुकसान के लिए हो, किसी की बुराई के लिए हो, किसी को तकलीफ या अजियत देने के लिए हो। कुरान में सिवाय भलाई के और कुछ ही नहीं है ठीक है। तो आप अगर ऐसे किसी बंदे के पास जाते हैं तो वो डेफिनेटली काले जादू वाला बंदा है, वो आपका काम जो करेगा करेगा सो करेगा, उसने आपको भी बड़ा बुरी तरह से ट्रैप कर लेना, फिर आप उसके जाल से बहुत मुश्किल निकल सकेंगे। फरुख भाई ये सात समुद्र पार जादू हो सकता है? कहते हैं कि जो डिस्टेंस आता है समुद्र बीच में आता है तो उसका इतना असर नहीं होता, ये बात हकीकत है या नहीं? वो होता ही है कि अगर आप पे जादू हुआ हुआ है ना तो आप दरिया पार करें या समुद्र पार करें तो उससे कुछ जादू टूट जाते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि वो जादू कितना सख्त हुआ हुआ है। कुछ जादू नहीं टूटते, यहाँ बैठे सात समुद्र पार लोगों पर जादू हो जाता है। जादू करने वाले भी बड़े बड़े आला पाए के, और ये क्यामत के वक्त जितना करीब जाता जाएगा जादू बढ़ता जाएगा। अल्लाह माफ करे, अल्लाह ताला बचा के रखे। एक मेरे पास बहुत इंटरेस्टिंग सवाल आया, एक खातून पूछ रही है कि उस उनको लगता है कि वो बिल्कुल होशो हवास में एक उनके ऊपर सुपर नेचुरल या कोई उन्होंने चुड़ैल का लफ्ज इस्तेमाल किया कि वो इस्तेमाल होती है, आती है उनके ऊपर, वजन डालती है, जोर डालती है और वो हरकत नहीं कर पाती, और डॉक्टर्स और मेडिकल साइंस इसको स्लीप पैरालिसिस कहती है, और लेकिन वो कहती हैं कि ये मैं किस तरह मालूम जब मैं अपनी खुली आंखों से होशो आवाज से उसको देखती हूँ, उसको महसूस करती हूँ, तो हाउ वुड यू डिफरेंशिएट वेदर इट्स ए सुपरनेचुरल थिंग और इट्स ए स्लीप पैरालिसिस? ये स्लीप पैरालिसिस कुछ भी नहीं है, ये लोगों ने बस नाम दे दिया साइंस ने।
साइंस जहाँ पे आके बेबस हो जाती है वहां नाम दे देती है, उसके बाद सिर्फ आपके दिमाग को स्लो करने के लिए ना ड्रग्स दी जाती हैं बस, और कुछ भी नहीं है इनके पास। बेशुमार बीमारियां जिनका इनके पास सलूशन नहीं है। अब ये स्लीप पैरालिसिस एक शैतान है, एक खास शैतान है जो आप पे हमला करता है, ठीक है। ये पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स भी इसके बारे में जानते हैं और मानते हैं कि हाँ भी ऐसा एक डीमन है, आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा, ठीक है। इसमें आप हिल नहीं सकते, आप देख रहे होते हैं, आप चाहते हैं कि उसको पीछे बॉडी आपकी शल हो जाएगी, स्टॉप फ्रीज हो जाएंगे आप, लेकिन आपकी सेंसेस चल रही हैं, आपकी आंखें खुली हैं, आप देख रहे हैं, आपके आंखें आपके दिमाग को मैसेज कन्वे कर रही हैं कि ये नजर आ रहा है, लेकिन आप बोल नहीं सकते, हिल नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते। तो ये स्लीप पैरालिसिस उन लोगों पे होता है जिन लोगों के पीछे शयातीन जिन्नात लगे या कोई जादू कर रहा हो, ये उन लोगों के साथ होता है। अच्छा, और अगर जादू का अगर वही हल हो जाए तो फिर स्लीप पैरालिसिस भी नहीं होता। हाँ ठीक। अब एक एक सवाल आया है फारूक भाई, एक आदमी कह रहे हैं कि उनकी 3 सर्जरियां हुई हैं और तीनों सर्जरीज के बाद उनके हॉस्पिटल में 3 खातून आई हैं जो किसी और को नजर नहीं आई और उनको नजर आई हैं और उन्होंने उनका आके हाल पूछा है, तीमारदारी की है और वो चली गई हैं, और तीनों सर्जरीज में एक जो हाल पूछने आई है खातून वो तीनों सेम है, उनसे बातचीत की है, उन्होंने अपनी अपनी जोजा से कहा है कि इनको चाय शाय पिलाओ, बट शी कांट सी एनीथिंग। तो ये मुझे नहीं पता आपसे उनके ऊपर मारने का जादू हुआ है। अल्लाह अकबर। तो वो जो खातून तो बड़ी सिंसियर बन के आई है उनका हाल चाल पूछने, बस यही कुछ चीजें हैं जो हमारे लोग नहीं समझ सकते, ये कुछ हमारी एक्सपर्टीज होती हैं, हमने कुछ टेक्निकलिटी के एंगल से हमने देखना होता है। अच्छा सही, तो ये तो बहुत आपने खौफनाक बात बता दी उन नाज़रीन के लिए, वो वैसे सुन रहे होंगे कि उनको वो मारने का जादू किसी ने किया हो। चलें, अल्लाह ताला खैर रखे। मैं चाहूंगा फारूक भाई, आपने माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में एक अलम उठाया हुआ है फितने दज्जाल से बचने के लिए और इमाम मेहंदी के नजूल के लिए, अपने आप को तैयार रखने के लिए, तो ये दो जो चीजें हैं ये तो हमारे ईमान का हिस्सा भी है बहसियत मुसलमान। तो हमारे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ जिनके मैंने सवाल लिए हैं, जिनके सवालात नहीं लिए उनसे हम मैं फिर से गुजारिश करूँगा कि वो आप डॉक्टर फारूक साहब से रब्ता कर सकते हैं, और मैं दूसरा मैं भी गुजारिश करता हूँ बराह रास्त आपसे कि प्लीज़ हमें दोबारा मौका दीजिएगा, क्योंकि हम और सवालों जवाबात का सिलसिला रखें और इंशाल्लाह फिर अभी हमें मौका मिला तो हम आपको फिर बुलाएंगे। तो आप ये जो इस पर मैं चाहूँगा कि तफसील से बताएं कि फितना दज्जाल को आप किस तरह लेते हैं, ये एक मखलूक है जो जेलों में जंजीरों में जकड़ी हुई है, या कुछ उल्मा के नज़दीक कुछ मकतबा फिक्र के नज़दीक ये एक निज़ाम है जो इंसान को मफलूज कर रहा है और हमें नज़र नहीं आ रहा, और वो दोज़ख और जन्नत का कॉन्सेप्ट दज्जाल का जो हमें पता नहीं चलेगा और अल्लाह ताला हमें दज्जाल के फितने से बचाए, उसके बारे में हमें तफसील से बताइए प्लीज़। अच्छा, मैं इस पर बात करते वक्त ना कुछ चीज़ें उर्दू में बोलूंगा, इंग्लिश में नहीं, क्योंकि वो फिर आपको पता सेंसर हो जाता है और फिर आपके चैनल का भी कुछ इशू है, क्योंकि हर चीज़ को इस वक्त इल्यूमिनाटी और इसराइल कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। तो अब ये जो दज्जाल का सिस्टम है ना, दज्जाल के आने से पहले इसके सिस्टम ने आना है और वो आ चुका है। जो पिछले साल जो एक वबा फैली पूरी दुनिया को जिसने मौत की लपेट में लिया, तकरीबन 65-70 लाख बंदा पूरी दुनिया से लुकमा अजल बन चुका है, मर चुका है, ठीक है। अब दुनिया की जो उम्र है ना, इस दुनिया की उम्र वो 7,000 साल होगी और ये आखिरी 1,000 चल रहा है। इसकी आबादी भी 7 अरब से जब ऊपर जाएगी तो उन्होंने ऐसी कोई बीमारी वबा लानी है जिससे आबादी को वापस रिवर्स किया जाए। दूसरा, इन्होंने काम क्या करना है कि शादियां खत्म की जाए। जर्मनी और जो जापान साइड है, इस तरह के जो मुल्क हैं, वहां पे इन्होंने वो डॉल्स और कुछ टॉयज लॉन्च कर दिए कि आप उनको अपनी एक सेक्सुअल नीड के लिए आप यूज करें, आप शादी ना करें, ठीक है। और ये बड़ी तेजी से फैलता जा रहा है ये सिस्टम। दूसरी चीज ये है कि जब ये वबा आई थी तो यहूदियों के एक डिफेंस मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर और 3 और मिनिस्टरों ने मीडिया पे बयान दिया था कि हमारा निजात दहिंदा आ चुका है जो दज्जाल है। यहूदियों के नजदीक दज्जाल उनका निजात दहिंदा, हमारे नजदीक इमाम महदी अलैहिस्सलाम है। अब मैं आपसे एक जनरल एक बात करता हूँ, पूरी ऑडियंस भी सुन रही है, हम सब, आप, मैं, ऑडियंस, हम सब इस चीज के इंतजार में है, ये सिस्टम पूरी दुनिया का जो कुछ हो रहा है एक न एक दिन ये सब ठीक होगा इंशाल्लाह। ऐसे ही है, हम सब इस उम्मीद में जी रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, खत्म होने, बॉर्डर्स खुलेंगे, हम पाकिस्तान आ सकेंगे, वालदैन से 3 साल से नहीं मिले हम, बिल्कुल
ये और पूरी दुनिया का जो निजाम है इस वक्त पूरी दुनिया में, जुल्म बुराई जना शराब नजायज काम जितना भी जो कुछ भी है, ये एक ना एक दिन ठीक होना है। इसकी हम सबको उम्मीद है और हम सब इसके इंतजार में है, आप मैं और हम सब लोग इसके इंतजार में। अच्छा अब ये बताएं कि आज तक कोई काम करने के लिए अल्लाह ताला की जात जमीन पे कभी खुद नहीं आई। बिल्कुल ठीक है। अब अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला तो बादशाह, बादशाह कोई काम खुद नहीं करता, ना बादशाह को ये जेब देता है कि वो काम भी खुद करे। अल्लाह ताला ने मौत के लिए भी फरिश्ता रखा है, हवा के लिए भी फरिश्ता रखा है, सूरज के लिए भी, चांद तलू करने के लिए, चांद और सूरज को ग्रूप करने के लिए, हवाएं चलाने के लिए, बारिश बरसाने के लिए, रिजक तकसीम करने के लिए, हर चीज के लिए फरिश्ता रखा अल्लाह ने। अच्छा अब ये दुनिया का निजाम जिसने ठीक करने आना है वो कोई आम बंदा तो नहीं हो सकता ना? नहीं, आम आदमी कर सकता? आम इंसान तो वो हो नहीं ना सकता, वो कोई बहुत इंस्पीरियर होगा, बहुत सुपरलेटिव होगा, ठीक है। उसका नाम इमाम मेहदी अलैहि सलाम है, ठीक है। यहूदियों के नजदीक वो दज्जाल है, ठीक। हमारे नजदीक वो इमाम मेहदी अलैहि सलाम है, और उनके पास अख्तियार होंगे, उनके पास राइट्स होंगे अल्लाह ताला के। देखे ना हमारी उम्मत जरा गुमराही की तरफ चली गई है। आपको पता है कि शैतान आपको भटकाता है, आपके अंदर वसवसे पैदा करता है, आपको बुराई की तरफ लगाता है, सब कुछ आपके सामने शैतान के रूप में भी आ सकता है, ठीक है। आपके साथ ये सब कुछ शैतान कर सकता है। जब आप शैतान के इतने राइट्स को मान रहे हैं जो कि अल्लाह का दुश्मन मान चुका है, तो क्या अल्लाह ताला के जो नेक नुमाइंदे इस रूए जमीन पे आएंगे, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम या कोई और हस्ती, जितने भी गुजरी हैं औलिया कराम या जिन्होंने अभी आना है, जो ऐसी शख्सियत है, क्या उनके पास कोई राइट्स नहीं हो सकते? डेफिनेटली हो। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत से राइट्स, बहुत सी पावर्स, सुपर नेचुरल पावर्स दे के भेजना है और वो आएंगे। ये तालिबान वाला मामला हो गया अफगानिस्तान में, आपको पता उनकी गवर्नमेंट आ गई है, ये सबसे बड़ी निशानी है गजबा हिंद की जो होनी है। और ये आज एक बात आप लिख लें, मैं पहले भी इंटरव्यू में कह चुका हूँ, इसराइल का खात्मा पाकिस्तान के हाथों होगा, बस दुनिया में और कोई मुल्क नहीं है जो उसका खात्मा करे। क्यों? क्योंकि दुनिया का सबसे पहला और वाहिद मुल्क पाकिस्तान है जो मजहब की बुनियाद पर बना। बहुत शुक्रिया जी। जी बोले जी, बात करें, ठीक है। तो हमारी देख देख के हमसे जिद में, हमसे थोड़ी सी हिम्मत पकड़ के या हमें नकल करते हुए इसराइल ने अपनी रियासत की बुनियाद रखी थी, और ये पूरी दुनिया में जितना हमसे डरता है इतना किसी से भी नहीं डरता। फरूख भाई, अब माशाल्लाह आप इतनी इल्म रखते हैं और माशाल्लाह इतनी नज़र रखते हैं, तो आप ये बताएं, हम बेसीते बैरून मुल्क पाकिस्तानी बहुत परेशान होते हैं अपनी फैमिलीज को देखने, मुल्क के हालात को देख के हमें थोड़ी नेगेटिविटी आती है, तो आप कह रहे हैं कि इंशाल्लाह आगे खैर होगी और अल्लाह ताला खैर रखेगा और आप बिल्कुल मुतमईन हैं? नहीं, खैर ऐसे नहीं होगी, ये निज़ाम सारा एक दफ़ा कोलैप्स करना है, ये सब कुछ अभी बड़ी पीक पकड़ेगा। ये मैं आपको बता दूं, आप माशाल्लाह साहिब औलाद हैं जी? जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। आपके पोते पोतियां, पोते पोतियां हैं, योर ग्रैंड सन या उससे अगली जनरेशन जो है वो क्यामत देखेगी, अल्लाह अकबर, ठीक है। तो हम फितने दज्जाल से कैसे बचें, इसके निजाम में जकड़े हुए हैं, आप जिस तरह निजाम की बात की है उसके बारे में आप बताइए। उसके लिए जरूरी ये है कि आप अल्लाह के करीब और अल्लाह के वली के करीब हो, जो इस वक्त पर्दा गैबत में जिसने आना है इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, पूरी दुनिया उनके बारे में मुत्तफिक है, उन्होंने आना है। अमेरिकन एजेंसी CIA ने बकायदा उनकी फाइल तैयार की हुई है, और ईरान इराक जिन ममालिक में इनकी फैमिलीज थी, जहाँ पे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पैदा हुए ज़ाहिरी तौर पर इंसान के रूप में, और जहाँ पे इन्होंने कुछ वक्त गुजारा, अपने वालिद का जनाजा पढ़ाया इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का, फिर ये पर्दा गैबत में चले गए। दज्जाल के बारे में भी है ना, दज्जाल पर्दा गैब में कुछ सहाबा कराम ने देखा था, तो दज्जाल का आप मानते हैं, ठीक है जी, दज्जाल पर्दा गैब में है। तो जब इमाम मेहदी की बात आती है, इमाम मेहदी पर्दा गैब में, तो आपके पेट में मरोड़ उठते हैं, वो मरोड़ नहीं उठते, वो इसराइल का यहूदियों का खाया हुआ ना वो बोलता है। चले अल्लाह ताला खैर रखे, हमें आफियत से बचाए, और मैं चाहूंगा आप पाकिस्तानी जो आपके व्यूअर्स इस वक्त देख रहे हैं, आप उनको कुछ नसीहत करें, कुछ एडवाइस करें, रिस्क की बंदिश के यहाँ पे बहुत मसाइल हैं, रेजिडेंसीज के इश्यूज हैं, स्टूडेंट्स के मसाइल हैं, और बहनों बेटियों के रिश्ते के मसाइल हैं, उसकी थोड़ा सा एंड में आप कुछ अपनी तरफ से नसीहत करना चाहेंगे हमारी कम्युनिटी को, तो प्लीज उसके बारे में रोशनी डालें। अच्छा, जिनके साथ किसी भी किस्म की बंदिश के मसाइल हैं, आपके घर में काला जादू है, आपके साथ कोई भी इशू है किसी भी किस्म का,
मैं चार पांच रेमेडीज आपको बता देता हूँ। वो रेमेडीज अपने आपने स्टार्ट कर लेनी है, अपने घर में इम्प्लीमेंट करनी है अपने ऊपर, या अगर आपके घर में मसला तो घर में, वो आपके मसाइल सॉर्ट आउट हो जाएंगे। सबसे पहला आपने काम क्या करना है कि आपने अपनी इबादत की रूटीन बनानी है, ठीक है। अच्छा, इबादत की रूटीन बनाने के लिए सबसे पहले जरूरी है आप दो जिक्र करने शुरू करें। पहला अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, दूसरा अल्लाह हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलैयिल अजीम। इसको लोग अलैयुल पढ़ते हैं जो गलत है, अलैयिल। ये दो जिक्र करने शुरू करें, आपके ऊपर से ना असर कम होना शुरू होगा। इसके बाद आपने अपनी पांच वक्त की इबादत की रूटीन बनानी है, इसके साथ 11 रकात तहज्जुद की रूटीन बनानी शुरू करें। सूरह बकरा की आखिरी दो आयात आप जमजम पे पढ़ लें या किसी सादे पानी पे पढ़ लें, उसको पढ़ के ज्यादा से ज्यादा पिए और उसको अपने मुंह पे अपने जिस्म पे लगाएं उस पानी को, ठीक है। अगर वहां पे बेरी के पत्ते मिलते हैं, बेरी के पत्ते से मुर्दे को गुसल दिया जाता है, तो बेरी के पत्तों के पानी से गुसल करना शुरू करें और उनको घर में छिड़कना शुरू करें और घर में सूरह रहमान लगानी शुरू करें और अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह ज्यादा से ज्यादा करें। बस ये चार पांच आप काम करें तो इंशाल्लाह ताला आपके मामलात बेहतर होने शुरू हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन आपका। आपने हमारे नाजरीन को इतनी रूह परवर और सहर अंगेज गुफ्तगू से अपना टाइम कीमती वक्त निकाला। मैं इंशाल्लाह बता दूं कि मेरे नाजरीन से वादा है कि इंशाल्लाह जैसे ही डॉक्टर साहब को फिर टाइम मिलेगा तो हम वॉइस ऑफ ऑस्ट्रेलिया पे इनको मधु करेंगे। आप इनसे डायरेक्ट भी रब्ता कर सकते हैं और हमसे भी इनको हम दोबारा इनको तकलीफ देंगे। और फारूक साहब बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन आपका वॉइस ऑफ ऑस्ट्रेलिया पे आने का। इंशाल्लाह ताला अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। जब आपने अलम उठाया हुआ है रूहानियत का और स्पिरिचुअलिटी का और शैतानियत से अल्लाह ताला हमें बचा के रखे और कंटिन्यू द ग्रेट वर्क। और वी विल कीप इन टच विद यू। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज, एंड वी विल सी यू नेक्स्ट वीक ऑन वॉइस ऑफ ऑस्ट्रेलिया। अल्लाह हाफिज।